सो हेलो यूट्यूब एंड क्या हाल चाल आपके। हर बार की तरह आ चुके हैं इस बार भी एक नया वीडियो लेके। तो एक लंबा छुट्टी बिताने के बाद मैं तुम लोगों के लिए एक बहुत अच्छा न्यूज़ लेके आ चुका हूँ। फ्रॉम दिस वीक स्टार्ट आई एम गोना ड्रॉप 2 वीडियोस एवरी वीक। हाँ, तुमने बिल्कुल सही सुना, मैं बिस्तर से नहीं गिरा था सर केवल। और ये भी सच है कि मैं हर हफ्ते अब से 2 वीडियो बनाने वाला हूँ। हाँ, मुझे पता है तुम लोग अभी सोच रहे होगे कि रे बाबा रे बाबा रे बाबा, अरे देवा देवा देवा, मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तो राम निकला रे, देव मानुस निकला रे। अब इतना भी तारीफ मत करो, मैं इतना भी कुछ खास नहीं। सो इस वीडियो को ड्रॉप करने के बाद मैं नेक्स्ट वीक से 2 करके वीडियो डालने वाला हूँ। सो बी रेडी फॉर द ब्लास्ट। तो और बकचोदी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज हम जिस एनिमे का रिव्यू करने वाले हैं उस एनिमे का नाम है कैंपफायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड विथ माई एब्सर्ड स्किल्स। यार इतना बड़ा नाम है, मैं भूल जाता हूँ। तो अभी के लिए इसे शॉर्ट में कहते हैं कैंपफायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड। तो चलिए एनिमे के नाम पे हेंटाई देखने वाले लोगों को कहते हैं गांड में गोली मार दूंगा, एक लाइव बोल रहा हूँ। एंड शुरू करते हैं आज का वीडियो। सत्ते सत्ते साते साते तो कैंपफायर कुकिंग इन अनदर वर्ल्ड एक कॉमेडी कुकिंग एंड इसिकाई एनिमे है। आई नो तुम लोगों को कॉमेडी एंड इसिकाई के बारे में आइडिया है, बट कुकिंग के बारे में उतना आइडिया नहीं है। तो जिन्होंने फूड वार देखा होगा उनको तो ऑलरेडी आइडिया हो चुका होगा कि कुकिंग क्या जॉनरा है, बट जिनको आइडिया नहीं है उनके लिए बता दूं कि जब किसी एनिमे में कुकिंग को एक स्पेसिफिक एक्शन की तरह दिखाया जाता है तब उसमें कुकिंग जॉनरा घुसता है। आई नो थोड़ा वियर्ड है, बट एनिमे देखोगे तो तुम लोगों को प्रॉपर आइडिया हो जाएगा कुकिंग जॉनरा के बारे में। इस एनिमे की रियल मांगा रिटर्न की है रेड उगुची ने, एंड इस एनिमे को डायरेक्ट किया है कियोशी मात्सुदा ने। एंड अब बात करते हैं इस एनिमे के स्पेशल टचिंग के बारे में। तो इस एनिमे को एनिमेट किया है मापा स्टूडियोज ने, एंड इस एनिमे को लाइसेंस्ड किया है क्रंची रोल ने। एंड बोथ ऑफ देम हैव ए मैसिव इम्पैक्ट इन एनिमे वर्ल्ड। लाइक मापा ने अटैक ऑन टाइटन जैसे एनिमेज को एनिमेट किया है जो कि रिसेंट टाइम में तक ट्रेंडिंग पेज में दिखते हैं। एंड अटैक ऑन टाइटन का इम्पैक्ट कितना बड़ा है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यार सर्वर जाम हो जाते हैं जिस दिन अटैक ऑन टाइटन का एपिसोड आता है। एंड मुझे नहीं लगता मुझे क्रंची रोल के बारे में बताने की ज़रूरत है, बिकॉज क्रंची रोल इज़ द वन ऑफ द मोस्ट बिगेस्ट रीज़न कि इंडिया हैव एनिमे टुडे। दोनों रेटिंग वेबसाइट माई एनिमे लिस्ट एंड IMDb ने इसको 7.8 एंड 7.4 की रेटिंग दी है, जो कि काफ़ी अच्छी है या तो डिसेंट है, क्योंकि यार 7 के ऊपर रेटिंग जाना कोई नॉर्मल बात नहीं है। चलिए इस एनिमे के स्टोरी लाइन की तरफ बढ़ते हैं विदाउट एनी फर्दर एडू। तो ये एनिमे स्टार्ट होता है जब कुछ हीरोज़ के साथ हमारा 27 साल का मेन कैरेक्टर भी एक दूसरे इसिकाई वर्ल्ड में ट्रांसफर्ट हो जाता है, जिन हीरोज़ को एक मिस्टीरियस थ्रेट से एक किंगडम को बचाने के लिए बुलाया गया है। बट एनिमे शुरू होते ही पता चलता है कि हमारा मेन कैरेक्टर बाय एक्सीडेंट इसिकाई वर्ल्ड में आ गया है, मतलब ही इज़ नॉट ए हीरो और समथिंग। एंड इसी वजह से हमारे मेन कैरेक्टर के पास बस एक ही स्किल है जो कि है फूड मेनू, जहाँ पर वो मॉडर्न जापान से फूड रिलेटेड खाने या तो कोई सब्जियाँ मंगा सकता है या तो खरीद सकता है। बट हमारे मेन कैरेक्टर का जो खाना बनाने का टैलेंट होता है वो धीरे धीरे इस वर्ल्ड में नाम कमाता है। एंड एक दिन लेजेंडरी वुल्फ पेनिर या सब को ऐसा ही कुछ नाम था, आई फॉरगॉट, सॉरी माय बैड, उसके खाने से या तो हम कहूँ हमारे मेन कैरेक्टर के खाने से अट्रैक्ट हो जाता है। एंड इतना अट्रैक्ट होता है कि वो हमारे मेन कैरेक्टर के साथ रहने का विलिंग कर लेता है एंड हमारे मेन कैरेक्टर का फेमिलियर बन जाता है। एंड इसी के साथ हमारा मेन कैरेक्टर एक मर्चेंट बन जाता है एंड एक एडवेंचर भी बन जाता है, आई मीन एडवेंचरर बन जाता है, एंड अपना खाना बनाने का एडवेंचर स्टार्ट करता है। एंड लोगों के मुंह में पानी लाने वाला खाना बनाता रहता है, जो कि लोगों को चौंकाने में कभी थकता नहीं है। सो इस स्टोरी में तुमको ज़्यादा एक्शन भले ही देखने को ना मिले, बट एडवेंचर बराबर देखने को मिलेगा। इस एनिमे का ड्रॉबैक सिर्फ यही है कि ये एनिमे थोड़ा बोरिंग बन जाता है कुछ जगहों पे। बट हाँ, ये एनिमे उन जगहों पे जहाँ पर ये एनिमे बोरिंग बनता है उनको कॉमेडी से मेकअप कर देता है। इन वन वर्ड, दिस एनिमे हैव द पावर टू होल्ड द ऑडियंस। हमारा मेन कैरेक्टर बहुत ज़्यादा पावरफुल नहीं है, बट उसका फेमिलियर बहुत ज़्यादा ताकतवर बनता है। लाइक उसका वुल्फ फेमिलियर एक लेजेंडरी मिथिक बीस्ट है, सो यू कैन इमेजिन कि हाउ पावरफुल ही इज़।
इस एनिमे में कैरेक्टर डेवलपमेंट काफ़ी अच्छा हुआ है एंड शायद तुम लोगों को रिवेंज टाइप का थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस भी मिल जाए। फर्स्ट सीज़न में तो नहीं मिलने वाला प्रॉब्ली, बट सेकंड सीज़न में ज़रूर मिल सकता है अगर इसका कोई सेकंड सीज़न आया तो। एंड तुम्हें इसका एनिमेशन को घटिया बोलने का कोई मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि जैसे कि मापा एक लेजेंडरी स्टूडियो है एंड इवन दिस एनिमेशन इज़ क्रिस्टल क्लियर एंड आई पर्सनली एक्सपीरियंस इट, सो देयर इज़ नो वे दैट यू कैन डाउट ऑन इट्स एनिमेशन। सो एट द एंड मैं कहूँगा कि ये एक ओवरऑल डिसेंट एनिमे है जो कि आप लोगों को एक होलसम फील देगा। इस एनिमे की कॉमेडी काफ़ी अच्छी है एंड शायद कहीं अगर कोई कुकिंग किसी को पसंद है तो वो अपने आप को इसके साथ रिलेट कर पाएगा, बट आई कैन नॉट लव कुकिंग दैट मच, सो आई कैन नॉट रिलेट दैट मच विद दिस एनिमे। सो दैट्स इट फॉर टुडे एंड मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो पे। जैसा कि मैंने कहा हर हफ्ते 2 वीडियोज़ आने वाले हैं, तो गेट रेडी फॉर द ब्लास्ट एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए गुड बाय, टाटा, सायोनारा।